इस वक्त हम कराची के सीईओ पर आपको लाइव मनाजिर दिखा रहे हैं और आप देख सकते हैं कि वाइपर जो है तूफान की वजह से समंदर में काफ़ी तूफ़ानी है। और इस वक्त ये वाइपर जो है तूफान जो है कराची से 360 किलोमीटर दूर रह गया है। ये अगर आपने इसका रुख तब्दील नहीं है होता तो फिर इसके और असरात इतनी कराची के ऊपर जो है मतलब बहुत ज़्यादा आपको होंगे। बात कर रही है वीडियो जा जाके तो आप लोग जो है ना वो थक जाएंगे। अगर आपको देखना है ना तो आप जाके देखिए धनोरा बीच और बहुत ही खूबसूरत जगह लगी है मैंने कराची में जगह देखी मुझे जो है ये वाला बीच जो है ना बहुत खूबसूरत और बहुत ही जो है ना मुझे एडवेंचरस कह सकते हैं आप। इस तरह से लगता है आवाज़ ऐसी पानी की आवाज़ मुझे